हेलो गाइस, नमस्ते, वेलकम। मैं आप लोगों से एक शेयर करना चाहती हूँ एक बात। आज मैं रेसिपी तो ज़रूर डालूंगी, एक रेसिपी कच्चे केले के कोफ्ते में बनाने जा रही हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से एक बात बोलना चाहती हूँ। मैं मणिपुर की मैतेई हूँ और मणिपुर से मेरा सब्सक्राइबर है, काफ़ी ज़्यादा है। वो लोग नहीं देख पा रहे हैं क्योंकि वहाँ पर कुछ क्राइसिस कुछ महीनों से चल रहा है। इसके वजह से इंटरनेट सर्विस बिल्कुल बंद है। 1 महीना होने जा रहा है, बस 2-3 दिन में 1 महीना हो जाएगा लमसम। उसके बाद फिर एक्सटेंड होगा। वहाँ पर कर्फ्यू भी लगातार हो रहा है। इसके वजह से मेरा वॉच टाइम भी एकदम 4-5 दिन तक तो एकदम हिलता ही नहीं है। इस तरह का सिचुएशन हो गया। मैं बीच मजेदार पर आके फंस गई हूँ, कभी कभी ऐसा लगता है। लेकिन आप लोग मेरा सपोर्ट कीजिए। और कब वहाँ पर इंटरनेट सेवा चालू हो जाएगा कहना मुश्किल है कि कितना दिन तक और एक्सटेंड होगा। और वहाँ पर जल्दी इंटरनेट सर्विस को फिर रिज्यूम कराएगा तो बहुत अच्छा रहेगा। वहाँ के ब्लॉगर्स और यूट्यूबर्स लोगों का भी काफ़ी नुकसान हो रहा है। यही इतना कहना है। थैंक यू, सपोर्ट मी एंड प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू माय चैनल ऑल्सो। थैंक यू सो मच। हेलो गाइस, आज मैं बनाऊंगी कच्चे केले के कोफ्ते। ये बहुत अच्छा टेस्टी बनता है। तो सबसे पहले मैंने 6 केले लिए हैं। इसको अच्छे से धो करके डंडी काट लिए हैं और इसको प्रेशर कुकर में 2 सीटी लगा के सिजाएंगे। केला बॉइल्ड हो गया है। इसको मैंने निकाल के थोड़ा ठंडा करने के लिए रख दिए हैं। ठंडा होने के बाद इसको छिलका उतार के इसको स्मैश कर लेंगे। इसी का छिलका उतार लेंगे हम। इसी को हम इस तरह से मसल देंगे। पहले नमक डाल देते हैं। स्वाद के अनुसार, ज्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि ग्रेवी में भी नमक पड़ेगा, इसलिए। थोड़ा हल्दी, थोड़ा सा मिर्च पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर। इसको एक साथ पहले हल्का सा ऐसे मल देंगे। फिर डाल देंगे। मैं 2 चम्मच बेसन डाल रही हूँ। सब चीज मैंने अच्छी तरह से मिला लिए हैं। उसको मैं छोटे छोटे इस तरह से गोल करके कोफ्ते बनाते जाऊंगी। ऐसे देखिए, मैंने बॉल्स बना के इसका कोफ्ते बना लिए हैं। देखिए, इसको तेल में अभी फ्राई करेंगे। तेल मेरा गरम हो गया है। इसमें धीरे धीरे एक एक बॉल्स करके इसे डालेंगे। इसको जल्दी नहीं पलटना है, तो मीडियम आंच पर इसको फ्राई करेंगे। थोड़ा देर के बाद इसको पलट देंगे। इसको पलट देंगे। थोड़ा देर हो गया इसीलिए मैंने पलट दिया। देखिए, एकदम कढ़ाई में चिपके नहीं चिपका है, बहुत अच्छे से फ्राई हो रहा है। कोफ्ता बिल्कुल सुनहरा हो गया है। देखिए, गोल्डन ब्राउन। इसको हम उतार रहे हैं प्लेट में। बाकी का जो बचे हुए हैं वो भी इस तरह से फ्राई कर लेंगे। ये भी हो गया है बहुत अच्छी तरह। ये भी फ्राई हो गया है। देखिए, गोल्डन ब्राउन। इसको भी मैं उतार लेती हूँ। ये जो मैंने फ्राई किया है रिफाइन ऑयल में किए हैं और ये ज्यादा है, ग्रेवी लगाने के लिए तेल ज्यादा है। मैं थोड़ा निकाल लूंगी इसको।
इसमें सबसे पहले मैं डालूंगी एक लाल मिर्च, तेज पत्ता, 2 हरी इलायची और 2-3 लौंग और दालचीनी। सबसे पहले ये डालेंगे। उसके बाद इसमें जाएगा थोड़ा सा जीरा। जीरा चटक गया है, इसमें अभी डालेंगे कटी हुई छोटी छोटी कटी हुई प्याज। फ्लेम को मीडियम में रखेंगे। प्याज हल्का सा भून गया है, सुनहरा हो गया है। इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। तो अच्छी तरह से मिलाएंगे। थोड़ा सा मैं सूखा मसाला तैयार कर रही हूँ। इसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा इसमें डाल देंगे और धनिया पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा और जीरा पाउडर ये डाल के पानी डाल के इसको घोल बना देंगे। अब इसमें टमाटर कटी हुई डाल देंगे। आप लोग चाहे तो इसको प्यूरे बना के भी डाल सकते हैं, ग्राइंड करके टमाटर को, लेकिन मैंने ग्राइंड नहीं किया है, काट के ही डाल दिया है। इसे कोई प्रॉब्लम नहीं, तो गलना ही है। इसी स्टेज पर मैं नमक डाल दूँगी। नमक थोड़ा ध्यान से डालेंगे क्योंकि कोफ्ते में भी नमक ऑलरेडी पड़ चुका है, इतना ही काफ़ी है। इसको ढक्कन लगा के फ्राई करेंगे। ढक्कन खोल के देखेंगे, देखिए टमाटर बिल्कुल गल गया है। मैंने तैयार किया हुआ सूखा मसाला इसको इसमें डाल दें और बाद में इसमें पानी डाल के इसको भी डाल दें। अभी देखिए मसाला अच्छी तरह से भुंजा गया है। इसमें मैं एक चीज़ डालूंगी और इसको डालने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा एनहांस हो जाएगा, वो है दही। सबसे पहले ये फ्लेम को एकदम लो रखिए। उसके बाद ये फेंटा हुआ है और एकदम खट्टा नहीं है, एकदम फ्रेश दही है, इसको डाल देंगे इसमें। मसाला बहुत अच्छी तरह से भुंजा गया है और मसाले ने तेल छोड़ना शुरू ही हो गया है। और इसमें अभी डालेंगे पानी। पानी थोड़ा ज़्यादा ही डालिए क्योंकि कोफ्ते जो है सो ये बहुत सोख लेगा ग्रेवी को। उबाल आने तक इसको रखेंगे झाँप के। बॉईल हुआ हुआ थोड़ा देर हो गया है, देखिए। इसको साइड में जमा हुआ से इसको ऐसे ले लेके बीच में ले आएंगे। इसमें अभी कोफ्ते डालेंगे। इसमें अभी गरम मसाला थोड़ा डाल देंगे। बस 2 मिनट इस तरह से झाँप के रख देंगे, बस बन गया है। वाव, कितना सुंदर लग रहा है, कितना बढ़िया कलर है। देखिए दोस्तों, कोफ्ते बन के तैयार है। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। धनिया पत्ता डाल के इसको गार्निश कर दिए हैं। आप लोगों को तोड़ के दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट बना है।
देखिए कितना सॉफ्ट है। आप लोग भी ज़रूर बना के खाइएगा, बहुत अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी बनता है। और एक चीज़ आप लोग केला जो बॉईल करते हैं उसका छिलके का अच्छा पोर्शन को मैंने काट के चटनी बनाए हैं। उसमें लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और टमाटर भी डाले हैं इसमें। और केला जो है थोड़ा सा अच्छा पोर्शन को थोड़ा सा काट के ग्राइंड किए हैं। उसमें नमक और सरसों तेल भी डाले हैं। ये बहुत टेस्टी बनता है, ये भी बहुत पसंद है। जब कोफ्ता बनता है तो मैं बनाती हूँ इस तरह से। नींबू का रस भी डाल सकते हैं, टमाटर नहीं डालिएगा तो। आप लोग ज़रूर ट्राई करें। थैंक यू सो मच।